मैं इस दुनिया का राजा हूँ, मैं तो पापा हूँ, पापा इस दुनिया का पापा। वो बेटे थोड़ा कम बोल, ठीक है। मैं हूँ चाइनीज हेलीकॉप्टर, मेरी कंपनी है इंडिया से, इसीलिए इंडिया वाले दबा के लाइक सब्सक्राइब कर दो, नहीं तो बेइज्जती हो जाएगी। वो तो तेरी बेइज्जती होकर ही रहेगी। वैसे मेरी कंपनी है चाइना से, मेरे में तो 3 इंजन होता है जो 3x990 SHP की पावर देते हैं। और बेटे तेरा? यार मेरा इंजन तो तुमसे बहुत कम है, मेरा इंजन है 500 HP का। वैसे मेरी प्राइस है 50 करोड़ रुपए की। और बेटे तेरी? मुझे लेने में तुम्हारा पूरा चाइना चला जाएगा। मैं 110 करोड़ रुपए का आता हूँ। वैसे हम दोनों में से आप किसे पसंद करते हो? सब्सक्राइब करके कॉमेंट में बताओ।